मैकॉ। तोते तो आपने बहुत देखे होंगे, लेकिन हाइसिंथ मैकॉ दुनिया के सबसे खूबसूरत और सबसे बड़े तोतों में से एक है। इसकी चमकदार नीली बॉडी और येलो रिंग्स वाली आंखें इसे वाकई में बहुत स्टाइलिश बनाती हैं। ये तोता ज्यादातर साउथ अमेरिका के जंगलों में पाया जाता है और इनकी लंबाई करीब 3 फीट तक हो सकती है। ये बहुत इंटेलिजेंट होते हैं और इंसानों से दोस्ती करने में भी माहिर होते हैं। लेकिन इसकी खासियत सिर्फ इसका लुक नहीं, बल्कि इसकी दमदार आवाज भी है, जिसे ये जंगलों में अपनी फैमिली को बुलाने के लिए इस्तेमाल